Good afternoon and welcome back to the session. So myself Toshiba Shukla, I welcome you all to the YouTube channel of UGC NET JRF. And yes, we are almost in the mid of the countdown to your examination. So a perfect quote to define your success is in front of your screen. That is, your attitude, not your aptitude, will determine your altitude, right? So now the entire game is about your attitude, how well you perform. Yes, so how what exactly is your attitude towards the current situation? What is your attitude towards your studies? What is your attitude towards the examination in general? So that will actually define your altitude, that is your success, the height that you will be reaching this year. And it was totally unexpected to have this examination in September. We were expecting it to be at least in November or October maybe, but yeah, it's okay. So here we are to make you practice more number of questions. Today the session is all about your PYQs. So as most of you were asking if we want to practice the previous year questions, this is the PYQ on logical reasoning, a very important topic of your paper 1. Again, I will tell you right now only before anyone asks me, ma'am, kaun se paper ka hai? Ye paper 1 ka hai, LR. I think is very important, you know that. So I can see many of you have already joined. Hi, Pallavi, Minati, Megha, Tejaswini, Rajesh, Pal. I know you guys are having back-to-back classes. You just had your 12 noon class. You must be having any other class also right now going. But that's the way. That's the way we have to perform. Fine. There is no other way. हमें ऐसे ही जल्दी-जल्दी perform करना है. जल्दी-जल्दी सारी classes attend करनी है. Clear? Chali, people on the app as well. I can see you. Hi, Gyani. Imon is asking, ma'am, is there any chance the paper will be tough this time? Imon, paper students, as a matter of fact, found paper difficult last year also. And last year there was no exceptional condition like a pandemic. So if we compare with that level, I'm sure they will not reduce their level, because of course you are getting more time this year. So if we even take the level of your 2019 December batch paper, it was pretty good. So please be prepared and brace yourself for a tougher paper. In case it comes easy, it will be a bonanza. ठीक है? So हमेशा tough prepare करना चाहिए. Easy आ जाता है तो it's always nice. Clear? Any doubt? चलिए. So let's quickly move. Just a second. I guess there is some internet problem. Just a second, guys. Yes, so I'm just trying to reconnect. Just hold on. I hope it's fine, right? Very good afternoon, Roma. Good afternoon, Agya. Everyone, people on the YouTube also. Now it's not buffering. Please give me a thumbs up. Please give me a thumbs up whether everything is fine. The technical parameters, you are able to hear me. You are able to see the PPT also. You are able to hear my voice. Yes, I guess it's fine. Chaliye, so let's quickly move. First thing, I will discuss with you what important schemes that, as promised, I promised with you people that I will be discussing few important government schemes before I start with any session. So aaj ki scheme ye hai, aaj ki scheme hai, pehli hai Unnat Bharat scheme. Theek hai, time waste nahi karte hain, jaldi jaldi start karte hain. Unnat Bharat Abhiyan kya hai ye? It aims to allow higher education institutions to work with the rural India people to recognize development problem. So basically, Unnat Bharat kya kehta hai? Bharat ko unnat banana hai. We have to take India to greater heights. Kaise? Hum
पता करेंगे गांव में जाके क्या क्या कमियां हैं, कहाँ कहाँ एक्स्ट्रा ध्यान देने की जरूरत है, एंड अलोंग विथ अदर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स, बिकॉज आपका ये हायर एजुकेशन से रिलेटेड स्कीम है. फाइन, सो इन पार्टनरशिप विथ हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस, रिसर्च एंड ट्रेनिंग, गांव वाले क्षेत्र होते हैं, जो रूरल एरियाज होते हैं, वहां पे हमें डेवलपमेंटल एक्टिविटीज करनी है. सो उन्नत भारत अभियान का सेकेंड एडिशन, दैट इज 2.0, विथ सेलेक्टेड इंस्टीट्यूशंस इन अ चैलेंज मोड एंड एक्सपैंडेड द स्कीम टू, कितना हो गया है, 750 रेप्यूटेड हाई स्कूल्स. सो बेसिकली अभी इसका 2.0 वर्जन चल रहा है उन्नत भारत अभियान का. ये एक ऐसी स्कीम है जिसमें हम हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट की मदद लेते हैं गांव को और तरक्की करवाने में. फाइन, क्लियर है? एनी डाउट? आई होप इट्स क्लियर. देन यू हैव योर सेकेंड स्कीम एज योर एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रोग्राम. क्या है आपकी दूसरी स्कीम? एक भारत श्रेष्ठ भारत. इसमें क्या करना है? द ऑब्जेक्टिव इज टू एक्टिवली एनहैंस इंटरैक्शन बिटवीन पीपल ऑफ डाइवर्स कल्चर. सो हमें क्या करना है, हमें इंडिया को, जो हमारा इंडिया जो मल्टी फैसेटेड मल्टी कल्चर्ड कंट्री है, हमें उसको एक ही तार से पिरोना है. बेसिकली हम इसमें पीपल टू पीपल इंटरैक्शन करवाएंगे. द गवर्नमेंट वॉन्ट टू डू पीपल टू पीपल इंटरैक्शन, ताकि लोगों को एक दूसरे के कल्चर के बारे में पता चले. फाइन, देन इसका क्या क्या एक्टिविटीज है? राष्ट्र एकता शिविर. राष्ट्र एकता शिविर कंडक्ट करवाया जाएगा किसके द्वारा? केंद्र विद्यालय संगठन. राष्ट्र एकता शिविर विल बी ऑर्गेनाइज बाय द केंद्र विद्यालय संगठन. द पेयर्ड स्टेट्स एंड यूटीज आर टू एंटर इनटू एमओयूज. सो बेसिकली इसमें पेयरिंग होगी. क्या होगा इसमें? स्टेट्स की पेयरिंग होगी. हाउ? टू स्टेट्स विल बी सिलेक्टेड. फॉर एग्जाम्पल, मध्य प्रदेश विल बी पेयर्ड विथ नागालैंड, एंड वो एक दूसरे के कल्चर के बारे में जानेंगे, एक दूसरे की ट्रेडिशन के बारे में जानेंगे, सो दैट आवर इंडिया कुड बी इंटीग्रेटेड. फाइन, क्लियर? सो एक एक भारत श्रेष्ठ भारत इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्कीम. इट इज यूजुअल इट इज रन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर एंड एमएचआरडी, सॉरी, इट इज रन बाय द मिनिस्ट्री ऑफ एमएचआरडी. लगता हमें है कि ये कल्चरल मिनिस्ट्री का होगा, बट इट इज बाय एमएचआरडी. नेक्स्ट योर स्कीम इज टीईक्यूआईपी, टेक्निकल एजुकेशन क्वालिटी इंप्रूवमेंट प्रोग्राम. टेक्निकल एजुकेशन क्वालिटी इंप्रूवमेंट प्रोग्राम, ये क्या है? इसमें वी हैव टू ओवरहॉल द क्वालिटी ऑफ द टेक्निकल एजुकेशन इन द स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स. आप जानते हैं स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स क्या होता है? आई होप यू मस्ट बी अवेयर ऑफ. देर आर सर्टेन स्टेट्स विच आर लो इन द इकोनॉमिकल पैरामीटर्स. दे कुड बी बॉर्डर स्टेट्स. फॉर एग्जाम्पल, जो आपके इंटरनेशनल बॉर्डर के पास स्टेट्स होते हैं, राइट? And the project implemented as a center sector scheme with the help of World Bank. So, इसको assistance कौन देता है? World Bank देता है. At present, technical TEQIP का third stage चल रहा है. This is a very important scheme, specially for us, because we have been seeing in the colleges. Colleges में teachers TEQIP की training के लिए जाते हैं. एक technical education को enhancement का ये एक scheme है. फाइन, थर्ड स्टेज चल रहा है सेंटर ईस्टर्न नॉर्थ ईस्टर्न रीजन एंड हिल स्टेट्स एज द फोकस स्टेट्स. ठीक है? हां जी. सो 12 बजे की क्लास आपकी खत्म हो गई है, आई होप, राइट? 12 बजे की क्लास आपकी खत्म हो गई है. सो नाउ यू कैन कम एंड ज्वाइन दिस पर्टिकुलर क्लास. आपको पीपीटी, आपको नोट्स मिल जाएंगे, चिंता मत करिएगा. देन यू हैव इंस्टीट्यूशन ऑफ एमिनेंस स्कीम. क्या है ये? बहुत ही इंपॉर्टेंट स्कीम है. दिस पर्टिकुलर स्कीम इज टू मेक आवर यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेजेस रीच द टॉप 500 इन द वर्ल्ड रैंकिंग. हमें अपने कॉलेजेस को टॉप 500 में पहुंचाना है. इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस स्कीम, ठीक है? सो सुनते चलिए. पीपीटी विल बी गिवन टू यू, सो यू कैन नोट इट डाउन लेटर. इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस स्कीम में हमें क्या किया है? वी हैव टू सेलेक्ट सर्टेन इंस्टीट्यूशंस, ताकि हम उनकी रैंकिंग आगे बढ़ा पाए. फाइन, हमें इसमें फॉरेन स्टूडेंट्स को एडमिट करना है 30%,
फॉरेन फैकल्टी को हमें इसमें लाना है, ऑनलाइन कोर्सेज हमें ऑफर करना है. वी कैन ऑल्सो एंटर इनटू कोलैबोरेशन, एकेडमिक कोलैबोरेशन विद अदर कॉलेजेस. सो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है. बेसिकली इस स्कीम का मेन एम क्या है, हमें अपने कॉलेजेस को टॉप 500 में वर्ल्ड रैंकिंग में पहुंचाना है, इंस्टीट्यूट्स ऑफ एमिनेंस. फाइन, एनी डाउट? सो गाइज, आई होप यू ऑल आर हेयर. आई विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हेयर. Again, I'm welcoming you all. There was a little technical hit glitch between. Now everything is fine. And again, I will ask you to like and share the session. जो पुराने session में थे, I know that was a long session, but ये questions वाला है. This particular session will be PYQ, logical reasoning. So you just have to answer and solve the question. So it will not be a theory lesson. That's why आराम से आ जाइएगा और join कर लीजिएगा और मुझे बता दीजिएगा कि you have joined the session. Fine, clear? चलिए, let's quickly do the remaining two schemes. Very important. हाँ, निष्ठा. नेक्स्ट स्कीम इज निष्ठा. निष्ठा में क्या करना है, वी हैव टू इम्प्रूव द लर्निंग आउटकम्स. हमें लर्निंग आउटकम्स इंप्रूव करना है एलिमेंट्री लेवल पे. निष्ठा जनरली एक लार्जेस्ट टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम है. इट इज द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट टीचर्स ट्रेनिंग प्रोग्राम. द बेसिक पर्पस ऑफ दिस इज टू ट्रेन. Massive training program to motivate and equip the teachers to encourage and foster critical thinking. So basically, हम जब teachers को इस प्रकार से train करेंगे ताकि वो innovative तरीके से पढ़ाएं, critical thinking पे focus करें. So निष्ठा को आप कैसे याद रख सकते हैं, एक प्रकार की एक scheme है जिसमें teachers को अपनी निष्ठा से बच्चों को पढ़ाना है. Teachers अपनी पूरी निष्ठा से बच्चों को पढ़ाएंगे, इसलिए उनको train किया जाता है. फाइन, लास्ट स्कीम ऑन योर स्क्रीन इज ध्रुव. ध्रुव क्या है, टू डेवलप एन इंटरेस्ट इन स्पेस साइंस. सो आप ऐसे याद रख सकते हैं, ध्रुव तारा होता है, राइट? वी हैव अ स्टार नेम ध्रुव. सो बच्चों को कैसे हम स्पेस साइंस में इंटरेस्ट जगाएं, दैट्स व्हाई द स्कीम हैज बीन डेवलप्ड. इट इज डेवलप्ड बाय इसरो. ठीक है, जो हमारा स्पेस एजेंसी है, इसरो ने डेवलप किया है इसको. एंड इट इज अ 14 डे लर्निंग प्रोग्राम. तो ध्रुव क्या है, याद रखिएगा, हमें ध्रुव तारा सिर्फ 14 दिन के लिए दिखता है. यू कैन रिमेम्बर इट दैट वे. फाइन, इसमें बच्चे कैसे स्पेस प्रोग्राम में इंटरेस्ट ले सकते हैं, दैट्स व्हाई दिस प्रोग्राम हैज बीन ब्रॉट बाय इसरो. सो ये कैसे स्टार्ट होगा, अ टूर एट इसरो एंड देन दे स्टेट इन दिल्ली. सो बेसिकली इसमें इसरो का टूर करवाया जाएगा ताकि बच्चे देखें एंड दे हैव दिस इंक्यूजिटिव थिंकिंग, इंक्यूजिटिव एटीट्यूड टूवर्ड्स द स्पेस साइंसेस. आर यू गाइस गेटिंग माई पॉइंट? प्लीज राइट डाउन. सो हमने कौन कौन सी स्कीम पढ़ी, हमने पढ़ा इस वाले स्लाइड में इंस्टीट्यूशन ऑफ फेमिनेंस. इसका मतलब, इसका मेन मोटिव क्या है, वी हैव टू मेक आवर यूनिवर्सिटीज एंड कॉलेज रैंक अमंग द टॉप 500 इंस्टीट्यूट. देन यू हैव निष्ठा. निष्ठा इज अ टीचर लर्निंग प्रोग्राम. देन यू हैव ध्रुव. ध्रुव क्या है, बच्चों का स्पेस साइंसेज में इंटरेस्ट डेवलप करने के लिए प्रोग्राम है इसरो का. इससे पहले हमने क्या पढ़ा था, उन्नत भारत स्कीम. उन्नत भारत में हम क्या चाहते हैं, हम डेवलपमेंट करवाना चाहते हैं गांव का हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूट्स की मदद से. देन वी हैव एक भारत श्रेष्ठ भारत. इसमें क्या है, हम स्टेट्स को इंटीग्रेट करते हैं ताकि एक स्टेट दूसरे स्टेट के कल्चर के बारे में पढ़ पाए. देन वी हैव योर TEQIP, टेक्निकल एजुकेशन क्वालिटी इंप्रूवमेंट प्रोग्राम. ये बेसिकली टीचर्स के लिए होता है एंड दैट इज टू इम्प्रूव द टेक्निकल एजुकेशन क्वालिटी इन द कंट्री. ठीक है, ध्रुव, TEQIP, एक भारत श्रेष्ठ भारत, उन्नत भारत, IOE, निष्ठा. सो हमने कितनी स्कीम्स आज पढ़ ली, वी स्टडीड 6 स्कीम्स. क्लियर है, एनी डाउट? Any doubt? चलिए, so let's quickly come to the main agenda of the class. That is your questions on logical reasoning. So हम LR के question discuss करेंगे. ये सारे previous year questions हैं and they are the most frequently asked as well as they are the most challenging questions. So जल्दी से आ जाइए and
मुझे बता दीजिएगा दैट यू आर गुड टू गो. आई विल गिव यू 45 सेकेंड्स फॉर एवरी क्वेश्चन. क्वेश्चन हिंदी में भी रहेगा, इंग्लिश में भी रहेगा, ठीक है? चलिए लेट्स क्विकली स्टार्ट. फर्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन इज, व्हेन सब्जेक्ट एंड प्रेडिकेट ऑफ बोथ द प्रिमाइस इज सेम बट दे डिफर ओनली इन क्वांटिटी, इट इज नोन एज. सो दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक अंडर एरिस्टोटल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन. जब सब्जेक्ट और प्रेडिकेट दोनों का सेम होता है किसी प्रिमाइस का, ठीक है, और वो सिर्फ क्वांटिटी में डिफर करते हैं, क्वांटिटी मतलब कितना मात्रा में, इट इज नोन एज सबऑल्टर्न, कॉन्ट्ररीज, सब कॉन्ट्ररीज या कॉन्ट्रडिक्टरीज. ठीक है, वी आर नॉट श्योर अबाउट द डिसम्बर पेपर SM. फिलहाल इस वाले पेपर के बारे में देखते हैं, अगर दिसंबर का होगा नहीं होगा वी आर नॉट श्योर अबाउट इट. फाइन, सो जल्दी से आंसर दीजिएगा मुझे, बोथ हिंदी एंड इंग्लिश में पढ़ के. पीपल ऑन द ऐप एज वेल, सो आई हैव अ गुड नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ऑन ऐप, प्लीज कीप ऑन आंसरिंग. प्रियंका, दिव्या, दुर्गेश, यस, सो वी हैव डन इट इन अ वेरी प्रॉपर नाइस वे. हाँ जी, The timer then start. Yeah, but the answer is A. इसका जो भी बच्चे A answer कर रहे थे, yes, A इसका सही answer है. Question में क्या पूछा है? Subject predicate same है. For example, you say that all SRP, some SRP. ठीक है, so ये subject है, predicate है, दोनों same है. पर ये किसमें differ कर रहा है? किसमें डिफर कर रहा है? क्वांटिटी. क्वांटिटी मींस मात्रा. ये है पूरा ऑल एंड दिस इज सम, मतलब एक स्टेटमेंट की बात हो रही है ऑल की, एक हो रही है सम की. सो अगर मैं स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन में बात करूं, एरिस्टोटल स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन, तो ये किसमें आता है? दिस इज बेसिकली, दीज आर व्हाट, ऑल एस आर पी, सम एस आर पी. ठीक है, इनको हम क्या बोलते हैं? वी कॉल देम एज सब ऑल्टर्न. ठीक है, ये सिर्फ एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है. मैं इस प्रकार के आपको और बहुत सारे क्वेश्चन करवाऊंगी ताकि आपको स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन एकदम अच्छे से समझ में आ जाए. हेयर नो एस इज पी, यहाँ पे सम एस आर नॉट पी. सो दिस इज हाउ यू अरेंज इन दिस मैनर एंड यू नो दैट दीज रिलेशंस, दिस इज कॉल्ड एज सबऑल्टर्न. फाइन, इनको हम क्या बोलते हैं? इनको हम बोलते हैं कॉन्ट्रेडिक्टरी. यस, सो दे आर ए एंड आई काइंड ऑफ रिलेशन, ए ओ ई आई, आपको पता है. फाइन, सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू रिमेंबर दिस स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन ऑलवेज. ये आपसे कभी भी पूछ सकते हैं किसी भी फॉर्म में. फाइन, सो ये ए और आई टाइप के हैं एंड दे आर कॉल्ड एज सबऑल्टर्न. सबऑल्टर्न की प्रॉपर्टी क्या होती है? यू गो डाउन विद ट्रूथ एंड यू गो अप विद फॉल्स. यू गो डाउन विद ट्रू एंड अप विद फॉल्स. सो ए एंड आई आर लाइक दैट, यू गो डाउन विद ट्रू एंड अप विद फॉल्स. ऊपर वाला अगर ट्रू होगा तो नीचे वाला भी ट्रू होगा. इफ ए इज ट्रू, आई विल ऑल्सो बी ट्रू. फाइन, एंड ऑपोजिट, if I is false, A will also be false. So always remember, go down with truth and go up with false. मतलब आप याद ऐसे याद कर सकते हैं इसको. फॉर एग्जाम्पल, वी यूजली से जैसे पॉलिटिक्स होती है, राइट? इन पॉलिटिक्स वी से दैट यू हैव टू लाई, यू हैव टू लाई. एंड अगर आपने सच बोल दिया तो जनरली आप हार जाओगे, जनरली यू विल बी एक्चुअली सफरिंग इन योर करियर. सो ऐसे याद रखना, सच बोलोगे नीचे चले जाओगे, झूठ बोलोगे ऊपर चले जाओगे. सो इफ ए इज ट्रू, आई विल ऑल्सो बी ट्रू, बट यू गो अप विथ फॉल्स. इफ आई इज फॉल्स, ए विल ऑल्सो बी फॉल्स. ठीक है, एनी डाउट? Any doubt? I hope it's clear. Yes. हाँ जी, इधर मैंने गलती से वो लिख दिया, ए ई
OI, yes. चलिए, सो लेट्स क्विकली मूव टू द सेकेंड क्वेश्चन. रिमेंबर इट इज AEOI, दैट्स हाउ इट गोज. सेकेंड क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन इज इफ प्रपोजिशन ऑल पेन्स आर नॉट पेंसिल्स इज टेकन टू बी ट्रू, देन विच ऑफ द फॉलोइंग प्रपोजिशंस कैन बी फॉल्स. अगर आपने सभी पेन पेंसिल नहीं है को सही माना है तो इनमें से कौन सा पक्के में फॉल्स होगा? जल्दी बताइए. जल्दी बताइए, सॉल्व करिए इसको. बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है. द टाइमर इज ऑलरेडी ऑन, यू हैव 11 सेकेंड्स मोर. आपको ये बताया हुआ है ऑल पेन्स आर नॉट पेंसिल इज ट्रू, देन यू हैव टू टेल व्हाट विल बी फॉर श्योर फॉल्स. यस, वेरी नाइस. चलिए, सो आई विल टेल यू द आंसर. जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, एग्जाम में इतना टाइम नहीं मिलेगा आपको. यू हैव टू कंप्लीट द एंटायर पेपर इन 1 आवर. द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज ए. सो आई कैन सी पीपल ऑन द ऐप आर एक्चुअली गिविंग आंसर्स क्विकली. यूट्यूब में थोड़ी सी सुस्ती है आज. ठीक है, हाँ चलिए. सो इसमें क्या पूछा है आपसे? ऑल पेन्स आर नॉट पेंसिल. ऑल पेन्स आर नॉट पेंसिल्स, ये किस प्रकार का है? एनी टाइम यू फेस अ सेंटेंस, आपने क्वेश्चन देखा, उसमें सेंटेंस दिया हुआ है, सबसे पहले आपको क्या करना है? द वेरी फर्स्ट स्टेप इज टू कन्वर्ट इट इंटू इट्स लॉजिकल फॉर्म. कन्वर्ट इट इंटू लॉजिकल फॉर्म. फॉर एग्जाम्पल, हेयर वॉट यू विल कन्वर्ट? ऑल एस आर नॉट पी. फाइन, नाउ दिस इज गिवन टू बी ट्रू. ये आपको ट्रू दिया है. सो अकॉर्डिंग टू द स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन, according to the square of opposition, the all pens are not pencil is of O type statement. If I draw this square of opposition again, if I draw this square of opposition, this will be what? All pens are not pencil. So this will be O type statement. And you know that ye O in dono ke beech mein jo relationship hai, both cannot be true. Both can not be true. So, अगर आपको बोला है, एक बात आपको बोली गई है, मैं बता रही हूं. अगर आपको ये क्वेश्चन में दिया गया है कि ऑल पेन्स आर नॉट पेंसिल्स, ऑल पेन्स आर नॉट पेंसिल्स जो ओ टाइप का स्टेटमेंट है वो फॉल्स है. ठीक है, वो फॉल्स है. सो आप पक्के से कौन सी बात बोल सकते हैं कि जो ए वाला स्टेटमेंट है वो ट्रू होगा? बिकॉज दिस इज द रिलेशन बिटवीन ए एंड ओ टाइप स्टेटमेंट. क्या होता है ए एंड ई टाइप स्टेटमेंट में? या सो आई गेस द पर्सन हु इज ट्राइंग टू डिस्टर्ब द सेशन, प्लीज इफ यू डोंट वॉन्ट टू अटेंड, प्लीज यू आर फ्री टू लीव द सेशन. ठीक है, डू नॉट डिस्टर्ब द अदर पीपल हु आर ट्राइंग टू स्टडी. ठीक है, हाँ. तो ए और ई में क्या रिलेशन है? ऑल एस आर पी. Here all S are not P. Fine, this is the relation between them. And here, so here, यहाँ पे ये थोड़ा सा गलत लिखा है. Fine, the explanation is given wrong. So in these kind of statement, both cannot be true. So if you have one A and one E, both can not be true. और जो ये वाले statements होते हैं जिसमें both can not be false. You have to remember that. अगर एक true है तो एक false होगा ही होगा. That's why इसका answer will be what? All pens are pencil. All pens are not pencil is given to be true. That means we can say with surety कौन सा false रहेगा? All pens are pencil. ठीक है? Contradictories, these are not contradictories. These are called as contraries. इनको हम क्या बोलते हैं? These statements are called as contraries. ठीक है, ए और ई को हम क्या बोलेंगे? कॉन्ट्ररीज. वैसे ही नीचे वाले दोनों को, आई और ओ को भी हम बोलेंगे सब कॉन्ट्ररीज. सो कॉन्ट्ररीज, सब कॉन्ट्ररीज. कॉन्ट्रडिक्टरीज आर द डायगनल वन.
फॉर एग्जाम्पल ए एन ओ ई एन आई, ठीक है, क्लियर है? हाँ, सो ए और ई कैसे होते हैं? ये होते हैं कॉन्ट्ररीज, ये होते हैं कॉन्ट्ररीज, दीज आर कॉल्ड एज सब कॉन्ट्ररीज। और जो डायगनल वाले होते हैं, द डायगनल वन, दे आर कॉल्ड एज कॉन्ट्रेडिक्ट्रीज, दे आर कॉल्ड एज कॉन्ट्रेडिक्ट्रीज, क्लियर? दैट मीन्स ओ एंड आई, दीज आर कॉल्ड एज कॉन्ट्रेडिक्ट्रीज, आई एंड ई आर ऑल्सो कॉल्ड एज कॉन्ट्रेडिक्ट्रीज। आगे समझ में, एनी डाउट? हाँ, अगर ऑल और नॉट होता है तो वो हमेशा ई वाला होता है। ये बहुत बेसिक है स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन, आई होप आपको पता होगा। हम आई विल टेक अनदर क्लास इफ यू आर नॉट इवन अवेयर विद द बेसिक, दिस इज जस्ट पीवाईक्यू, सो इसको साथ साथ में समझते चलिए, ठीक है? सो ऑल एस आर पी, ये होगा ए टाइप का। ऑल एस आर नॉट पी, अगर नॉट लगा है तो वो होगा ई टाइप का। यहाँ पे दोनों सम आते हैं, हेयर बोथ आर सम, दैट इज पर्टिकुलर, ये होता है पर्टिकुलर पॉजिटिव। सम एस आर पी, ये होता है पर्टिकुलर नेगेटिव, दैट इज सम एस आर नॉट पी, वो क्या होता है? पर्टिकुलर नेगेटिव, क्लियर? कॉन्ट्रडिक्टरीज आर द डायगनल वन, दैट इज ए एन ओ एंड आई एंड ई, ये दोनों होते हैं कॉन्ट्रेडिक्ट्रीज। कॉन्ट्रेडिक्ट्री मतलब क्या होता है? अगर एक ट्रू होगा दूसरा फॉल्स होगा, अगर एक फॉल्स होगा दूसरा ट्रू होगा, फाइन? तो आई गेस गाइज दिस इज नॉट अ थ्योरी क्लास, अगर आपको बिल्कुल भी स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन नहीं पता है, आई विल टेक अनदर क्लास इन द कमिंग वीक जिसमें मैं आपको थ्योरी समझा दूं, ठीक है? ये प्रैक्टिस क्वेश्चन पीवाईक्यूज उनके लिए हैं जिनको ऑलरेडी ये चीज आती है, एंड दे आर एक्चुअली प्रैक्टिसिंग बेस्ड आउट ऑफ इट, क्लियर? चलिए लेट्स क्विकली मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। द सम ऑफ डेविएशन टेकन फ्रॉम विच ऑफ द डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिकल मेजर इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो। ये स्टैट्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, दिस इज नॉट लॉजिकल रीजनिंग, बट स्टिल ट्राई टू सॉल्व दिस। क्लियर है? यस। जल्दी से इसका आंसर दीजिएगा इन 20 सेकेंड्स, आई विल मूव देन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। द सम ऑफ डेविएशन, द सम ऑफ डेविएशन टेकन फ्रॉम विच ऑफ द फॉलोइंग डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिकल मेजर इज ऑलवेज इक्वल टू जीरो, मीन, मीडियन, मोड या परसेंटाइल। हमेशा क्या चीज, क्या चीज और योग हमेशा शून्य के बराबर होता है। Yes, so I'm telling you the answer. It was a very easy one. The answer for this question is A, mean. So if we compute the mean of the deviation by summing the deviation and dividing by the sample size, so hum sara deviation ko sum karte hain and then we divide it by the sample size. Fine. So the sum of deviation from the mean is zero. The condition will remain consistent because of the property of the sample mean. That is, the sum of the deviation below the mean will always equal the sum of the deviation above the mean. I hope this you know. This is a basic stats question. Next question for your logical reasoning is the proposition all leaves are green. All leaves are green is equivalent to which of the following proposition? तो आपको इसमें बताना है all leaves are green मतलब सभी पत्तियां हरी हैं, ये किसके बराबर है? No leaves are green, no leaves are non-green, no leaves are in any other color than green, no green is leaf. A very simple question, सिर्फ आपको इसका form अलग करके बताना है, how it could be written in any other form. सुमीशा, whenever hardly comes, hardly मतलब होता है generally negative, like there are seldom any men that are wise,
हार्डली जहां पे भी क्वेश्चन में आएगा हमेशा समझना, फॉर एग्जाम्पल वाइस मैन आर हार्डली अफ्रेड ऑफ डेथ, मतलब वाइस मैन आर नॉट अफ्रेड ऑफ डेथ, ठीक है? ऑल एस इज नॉट पी, लाइक दैट वी कैन चेंज इट. चलिए हिंदी में बिल्कुल लिखा हुआ है, हिंदी में आपके सामने ही लिखा हुआ है, सभी पत्तियां हरी हैं, कथन किस कथन के बराबर आप लिख सकते हैं? कोई भी पत्ती हरी नहीं है, कोई भी पत्ती गैर हरी नहीं है, कोई भी पत्तियां हरे रंग के अलावा अन्य रंग में नहीं है. आपको सिर्फ एक भाषा का खेल है, आप इस सेंटेंस को कैसे दूसरे फॉर्म में लिख सकते हैं. फाइन, चलिए. सो ओनली 3 seconds मोर. द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज डी. डी क्या बोल रहा है आपसे? बी एंड सी. सो बेसिकली डी इज सेइंग बी एंड सी. इसको आप कैसे लिख सकते हो? ऑल लीव्स आर ग्रीन. फॉर एग्जाम्पल इफ यू हैव दिस लीव्स एंड दे ऑल आर ग्रीन, ठीक है? All leaves are green. आप इसको कैसे लिख सकते हो? No leaves are non-green. मतलब अगर सारी लीव्स ग्रीन रहेंगी तो जो नॉन ग्रीन कैटेगरी है दैट इज आउटसाइड दिस सर्कल, सो नो लीव विल बी नॉन ग्रीन. दैट इज ट्रू, दैट इज ट्रू, इट विल बी राइट. इसके अलावा क्या होगा? नो लीव्स आर नॉन ग्रीन बिकॉज वी आर ऑलरेडी सेइंग दैट कि सारी पत्तियां ग्रीन है. All leaves are green. Then obviously we can write it that no leaves are non-green. That is, no leaves are non-green. मतलब all the leaves belong to this larger category that is green. So we can write this statement into two forms. ठीक है? A और D क्यों नहीं होगा? No leaves are green. So हम तो already लिख रहे हैं leaves are green. हम कैसे बोल सकते हैं no leaves are green? This is false. So पक्की बात है A तो नहीं होगा. No green is leaf. Now this is a totally different kind of statement. हम यहाँ पे green की कुछ बात नहीं कर रहे. We have to see the leaf and the green color. So ये भी नहीं होगा. The correct answer will be B and C. Fine, that is B and C, option D. चलिए next question पे आते हैं. Statement: No musicians are Japanese. All barbers are musicians. No barbers are Japanese. इसमें आपको मिडिल टर्म बताना है, ठीक है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगेन. सो दीज फ्यू क्वेश्चंस आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन लॉजिकल रीजनिंग. मिडिल टर्म, माइनर टर्म, मेजर टर्म. फाइन, सो स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन आप क्या मिस नहीं करके जा सकते हैं लॉजिकल रीजनिंग में? स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन, सिलॉग्स, मिडिल टर्म, माइनर टर्म, मेजर टर्म, इंडक्टिव एंड डिडक्टिव रीजनिंग, ये सारी चीजें एक एक क्वेश्चन इज फॉर श्योर आपसे पूछेंगे पूछेंगे. फाइन, हिंदी में क्वेश्चन बिल्कुल मैं बताऊंगी. कथन है कोई भी संगीतकार जापानी नहीं है, सभी नाई संगीतकार हैं, कोई नाई जापानी नहीं है. सो योर टाइमर स्टार्ट्स नाउ. आपको बताना है कौन सा सही होगा. टाइमिंग्स आर नॉट चेंज, वी डू कम एट 12 ऑल्टरनेट. कल मेरा 12 बजे सेशन था यूट्यूब पे, आज 1 बजे है, फिर 12 बजे, फिर 1 बजे. सो यूजुअली द 1 PM सेशन इज ऑन द ग्रेड अप एप एज वेल. सो ये एप के साथ यूट्यूब पे भी होता है. अगेन टुमारो इट विल बी बेसिकली ऑन यूट्यूब प्लस एप, ठीक है? हाँ, सो इंग्लिश में भी देख लीजिएगा. आई नो इंग्लिश ज्यादा रिलेटेबल होती है. आपको सिर्फ माइनर टर्म, आपको मिडिल टर्म बताना है. इसमें मिडिल टर्म कौन सा होता है? वी हैव लर्न दैट वेरी वेल इन आर क्लासरूम्स. या श्योर, सलवा एंड क्रांति, दैट्स इंग्लिश फॉर यू. यू जस्ट हैव टू आइडेंटिफाई. सो बेसिकली दीज आर द प्रिमाइस वन, प्रिमाइस
premise two and conclusion. In these three statements, you do have one middle term, you have a minor term, and you have a major term. The middle term is the term. Okay, I will tell you the answer. The answer is A. A kya hai? Let's see in English. Subject in the first premise and predicate in the second premise. First premise kaun sa hai? Ye hai. So this is subject and predicate in the second premise. This is the predicate of the second premise. So remember, what is the middle term? Middle term kya hota hai? I will tell you. It is that term that is missing in the conclusion. That is missing in conclusion. सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए terms क्या होते हैं. So in these three statements, you have three distinct terms. One is musician, second is barbers, third is Japanese. Fine, ये तीन terms आपको दिख रहे हैं. फिर आपको इसमें देखना है इन तीनों में से कौन सा टर्म है जो कंक्लूजन में मिसिंग है. कौन सा टर्म है कंक्लूजन में? टेल मी. बार्बर्स है, यस. जैपनीज है, यस. म्यूजिशियन इज मिसिंग इन कंक्लूजन. दैट मींस इट विल बी द मिडिल टर्म. क्या है मिडिल टर्म? म्यूजिशियन. एंड म्यूजिशियन किस में आ रहा है? वेयर एग्जैक्टली यू आर सीइंग दिस? It is the subject of the first premise and predicate. So any statement, if I say premise one, what is the subject? No musicians are Japanese. This is the subject. This is the predicate. So where are you seeing musician here in the first premise? Subject. Where you are seeing musician in the second premise? The predicate. So middle term is something that is not present in conclusion. Fine. And what is minor term? Minor term is, agar aap jab conclusion dekhte hain, the subject contains the minor term. The subject contains the minor term of the conclusion. Jaise minor ho jayega barber aur major kya ho jayega? Japanese. So middle term is something that is absent in the conclusion. Clear? Minor term is the subject of the conclusion. Major term is the predicate of the conclusion. So these kind of questions are usually asked in your examination. So in prakar ke questions ko aap acche se padke jayenge. Fine? Any doubt? Clear hai? Middle term kya hai? Please tell me. Yes ma'am. Okay ma'am. Are these three terms clear to you? Middle, minor, and major. Chaliye, very nice. Garima, middle term wo hota hai jo conclusion mein absent hota hai, jo conclusion mein nahi hota hai. ठीक है, इसमें आपको दिख रहा है musicians जो है वो conclusion में नहीं है, मतलब वो middle term हो जाएगा. माइनर टर्म होता है जो कंक्लूजन के पहले भाग में होता है. मेजर टर्म वो होता है जो कंक्लूजन के दूसरे भाग में होता है. ठीक है, क्लियर? चलिए, लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, तो इस प्रकार के क्वेश्चंस प्लीज प्रैक्टिस करके जाइएगा. चलिए, नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन योर स्क्रीन इज, गिवन बिलो आर टू प्रिमाइसेस विथ फोर कंक्लूजन. आपको दो प्रिमाइस दिए हैं और आपको चार कंक्लूजन दिए हैं. ठीक है, विच वन ऑफ द फॉलोइंग कंक्लूजन कुड बी वैलिडली ड्रॉन. सो आपको प्रिमाइस से कंक्लूजन में आना है. बेसिकली सिलोजिज्म इज ऑल अबाउट योर प्रिमाइसेस एंड योर कंक्लूजन. सो एनी आर्ग्यूमेंट यू सी एग्जामिनेशन में, प्रिमाइस होगा, कंक्लूजन होगा. आपको इसमें वैलिडिटी बतानी है. ईदर एन आर्ग्यूमेंट कुड बी वैलिड, आर्ग्यूमेंट कुड बी वैलिड, or it could be invalid. Fine? Jaldi bataiye. Very nice if it's crystal clear. English mein hai, Hindi mein bhi ye likha hua hai. So the people who want to see in Hindi can read it properly and let me know. Sabhi pankhe tube hai, bulb tube nahi hai. Theek hai? Aapko char niskarsh diye hain. Yes, 1216 major term conclusion में आता है, predicate में. Conclusion का predicate में major term आता है.
Yes, so Hindi also, I guess most of you are comfortable in Hindi. So, yes. This is Hindi for you, English for you. आराम से English देखिए and tell me the answer. So these are PYQs. Fine, these are tough questions. You will practice the PYQs, the tough questions, then only you will be prepared for the upcoming questions. They will no way easy. तो बिल्कुल आसान नहीं रहेंगे, आप प्रैक्टिस करके जाएंगे टफ की, तभी आप ये वाले क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे पेपर में. चलिए, सबने आंसर दे दिया. सोना, मेघा, सचिन, आराध्या. चलिए, ओके फाइन, आई विल टेल यू द आंसर. द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज बी. बिल्कुल, इसका आंसर है बी. है बी कैसे है, क्या बोला है इसमें आपसे? ऑल फैंस आर ट्यूब. इसको आप फिर सिलॉजिज्म से सॉल्व करेंगे, ठीक है? यू विल सॉल्व इट बाय वेन डायग्राम. ऑल फैंस आर ट्यूब्स. फाइन, सारे फैंस ट्यूब्स हैं, बल्ब्स आर नॉट ट्यूब्स. तो बल्ब्स ट्यूब्स नहीं है, मतलब बल्ब्स विल बी अ सेपरेट सर्कल. बल्ब आर नॉट ट्यूब. अब आपको बताना है कंक्लूजन में, फैंस आर नॉट बल्ब्स. यस, फैंस आर नॉट बल्ब, दैट्स राइट. फाइन, एंड फिर क्या है दूसरा? ऑल ट्यूब्स आर फैन. सो क्या ऑल ट्यूब्स फैन है? नहीं, ओनली सम ट्यूब्स आर फैन. सो ये नहीं रहेगा. फैंस आर बल्ब्स, फैंस आर बल्ब्स. नो, देयर इज नो कॉमन इंटरेक्शन बिटवीन फैन एंड बल्ब. मतलब ये भी गलत है. नो ट्यूब इज बल्ब, नो ट्यूब इज बल्ब. या देयर इज नो रिलेशन बिटवीन द ट्यूब एंड द बल्ब. हेंस यू विल हैव ए एंड डी एज राइट. सो इस टाइप के क्वेश्चंस को यू ऑलवेज सॉल्व बाय वेन डायग्राम लाइक दिस. जब भी एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आए जिसमें आपको प्रिमाइसेस दिए हैं, यू आर गिवन विद प्रिमाइसेस एंड यू आर आस्क कंक्लूजन, ठीक है? तो आपको कंक्लूजन कैसे निकालोगे आप प्रिमाइसेस को ऐसे ड्रॉ करोगे एंड यू विल चेक द कंक्लूजन हियर. यू हैव टू चेक वेदर द कंक्लूजन इज एक्चुअली गोइंग अकॉर्डिंगली और नॉट. फाइन, आई होप इट्स क्लियर. चलिए, इसका मूड भी होता है. यू नो अबाउट मूड्स एंड फिगर्स. आई विल एक्सप्लेन यू इन अनदर थ्योरी सेशन व्हाट आर मूड्स एंड फिगर्स. जो बच्चे पढ़ चुके हैं मुझसे उनको पता होगा मूड्स एंड फिगर्स कैसे निकालते हैं. मूड्स एंड फिगर्स इस कैसे निकालते हैं? यू सी द स्टेटमेंट एंड यू गेस इट बाय सीइंग द स्टेटमेंट. दैट इज ऑल फैंस आर ट्यूब्स, ये होगा ए, ठीक है? एंड दिस वे यू हैव टू सी एवरी स्टेटमेंट एंड टेल द कैटेगरी कि ए है, ई है, ओ है कि आई है. दैट वे यू विल टेल द फिगर एंड मूड ऑफ द स्टेटमेंट. सो दिस इज एक्चुअली द मूड. फिगर इसको, और फिगर कुड बी 1, 2, 3 और 4, ठीक है? चलिए, सो नेक्स्ट क्वेश्चन जल्दी से सॉल्व करिएगा. कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. देवदत्त इज ग्रोइंग फैट. ही डज नॉट ईट फूड ड्यूरिंग द डे, देयर फोर ही मस्ट बी ईटिंग फूड ड्यूरिंग द नाइट. अदर थिंग्स बींग इक्वल, आइडेंटिफाई द लॉजिक इन्वॉल्व इन द एग्जाम्पल. सो आपको लॉजिक बताना है. इट्स काइंड ऑफ अ प्रमाण. प्रमाण मतलब हाउ यू आर गेनिंग द नॉलेज. आपको नॉलेज कैसे प्राप्त हो रही है? प्रमाण के तरीके होते हैं, यू हैव प्रत्यक्ष, यू हैव अनुमान, यू हैव कंपेरिजन, ठीक है? यू हैव अनुपलब्धि, यू हैव शब्द. तो इसमें आपको बताना है देवदत्त इज ग्रोइंग फैट. वो दिन में नहीं खाता, मतलब वो रात को खाना खाता होगा. इसमें मैंने कौन से लॉजिक से अपना डिराइव किया है कंक्लूजन? बिल्कुल, मैंने कॉलर से समझाया था फिगर्स, इफ यू गाइज रिमेम्बर. सो द रेगुलर क्लासरूम स्टूडेंट्स नो ऑल द ट्रिक्स. हाँ, चलिए जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी बताइए क्या है इसका. प्रमाण हम पढ़ चुके हैं, प्रत्यक्ष देखते हैं. हाँ, अगर हमें कोई चीज को देख के ज्ञान प्राप्त हो रहा है, दैट इज योर प्रत्यक्ष. अगर हम किसी चीज से इन्फ्रेंस से ज्ञान प्राप्त कर रहे हैं, अंदाजे से, कि अगर स्मोक है तो फायर होगा, अनुमान, ठीक है? हम क्या करते हैं, अगर हम किसी की एब्सेंस से कोई ज्ञान प्राप्त करते हैं, दैट इज योर अनुपलब्धि. शब्द मतलब टेस्टिमनी, वर्बल टेस्टिमनी.
मान लीजिए अगर मोदी जी ने आपसे बोला है कि आपको रात को 9 बजे जाके दिए जलाने हैं, एंड यू हैव दैट नॉलेज बिकॉज ही सेड दैट दैट इज द अथॉरिटी, तो हम क्या बोलेंगे? शब्द। फाइन, बिल्कुल। सो प्रत्यक्ष, अनुमान, उपमान। उपमान क्या होता है? कंपैरिजन, हम दो चीजों को कंपेयर करते हैं। वेरी नाइस। सो द आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज व्हाट? अर्थपटी। अर्थपटी क्या होता है? जो मैंने आपको सब समझा दी थी, मैंने आपको सिर्फ यही नहीं समझाया था। अर्थपटी इज व्हाट? पोस्टुलेशन। पोस्टुलेशन और स्पेक्यूलेशन हम क्या करते हैं? फॉर एग्जाम्पल, आपसे आपके घर के पड़ोस वाली आंटी की के घर में शादी है। फाइन, देर इज अ मैरिज एंड यू आर नॉट इन्वाइटेड। अपेरेंटली यू डिडंट रिसीव द इन्विटेशन कार्ड। यू काइंड ऑफ यू सेड वॉट? आई एम श्योर दैट गर्ल माइट हैव इलोप्ड एंड यू नो गॉट मैरिड। उसने क्या किया होगा? उसने चुपचाप शादी की होगी। हो सकता है द नॉलेज दैट यू डिराइव इज टोटली फॉल्स। हो सकता है वो आपको बुलाना ही नहीं चाह रही हूँ। योर पड़ोस वाली आंटी, योर नेबर डज नॉट लाइक यू वेरी मच, दैट्स वाई शी डिडंट इनवाइट। एंड आपने क्या किया? आपने पोस्टुलेशन किया, आपने स्पेक्यूलेशन किया। स्पेक्यूलेशन क्या होता है? स्पेक्यूलेशन इज वॉट? योर अर्थपटी। अर्थपटी जनरली आप ऐसे समझ सकते हैं, आप अर्थ का अनर्थ कर रहे हैं। सो आपने बोला देवदत्त मोटा हो रहा है और वो दिन में खाना नहीं खाता है, दैट मीन्स पक्के में वो रात को खाना खाता होगा। ठीक है, व्हाट एग्जैक्टली यू डिड? यू पोस्टुलेटेड। ठीक है, सो दैट इज द परफेक्ट एग्जाम्पल। हेयर व्हाट वी डू? वी पोस्टुलेट, वी स्पेक्यूलेट। हमें जो नहीं पता होता है हम उसका अंदाजा लगाने की कोशिश करते हैं। अनुपलब्धि मतलब क्या होता है? एब्सेंस। हम एब्सेंस से मतलब, फॉर एग्जाम्पल, आपने वर्ल्ड कप टूर्नामेंट की फोटो देखी, उसमें आपको धोनी नहीं दिखे। आपने सोच लिया उस फोटो को देखकर कि धोनी ने वर्ल्ड कप नहीं खेला, पर क्या जरूरी है? हो सकता है जब वो फोटो क्लिक हो रही थी, धोनी इंटरव्यूज दे रहे थे, हो सकता है वो जीवा और साक्षी किससे मिलने गए हो सकता है वो फोटो में ना आ पाए हो। बट इफ वी गेट द नॉलेज ड्यू टू द एब्सेंस ऑफ समथिंग, वी कॉल इट एज अनुपलब्धि। अर्थपटी, अनुपलब्धि, वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, क्लियर है? आई होप इट्स क्लियर। तो लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, बिकॉज वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। आई डू हैव अनदर क्लास एट 2। बाकी के क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट्स प्रोसीड फ्रॉम, आपको सिर्फ सिंपल सा बताना है इंडक्टिव आर्ग्यूमेंट में क्या होता है। सो अगेन, एज आई टोल्ड, इंडक्टिव एंड डिडक्टिव रीजनिंग आर वेरी इंपॉर्टेंट। इट इज यूनिवर्सल टू पर्टिकुलर, पर्टिकुलर टू यूनिवर्सल, यूनिवर्सल टू यूनिवर्सल या पर्टिकुलर टू पर्टिकुलर। रिया, आपका एग्जाम्पल, आई गो टू बॉयज हाउस बट आई कांट सी हिम इन दैट टाइम इन द हाउस। एग्जैक्टली रिया, दैट्स अ परफेक्ट एग्जाम्पल। आप किसी के घर जाती हैं, आपको उस टाइम वो नहीं मिलते घर पे, और आपने क्या कंक्लूड कर दिया कि वो यहाँ पे रहते ही नहीं है। मे बी वो कहीं गए हो, मे बी वो सब्जी लेने गए हो, मे बी वो वॉक पे गए हो। दैट इज योर वॉट? अनुपलब्धि। That is अनुपलब्धि, absence। ठीक है, चलिए। So this is a very important, easy question, inductive argument। क्या है? This is B, particular to universal। Inductive reasoning में आप क्या करते हो? You take particular examples। For example, if you want to see that जितने भी mountains हैं उसमें rock कैसी होती है। ठीक है, दैट इज योर बेसिकली योर द हिमालयन ओरिजिनी माउंटेन्स। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपके एल्प्स हैं। ठीक है, तो आप क्या करोगे? आप पर्टिकुलर से जनरल थ्योरी फॉर्म करोगे। आप एक एक माउंटेन पे जाओगे, यू विल गो टू रॉकीज, यू विल गो टू एंडीज, यू विल गो टू एल्प, यू विल गो टू एपलेशियंस, यू विल गो टू हिमालयस। आप वहां पर रॉक्स के सैंपल कलेक्ट करोगे, देन यू विल फॉर्म अ जनरल थ्योरी। तो इंडक्टिव में हम कहाँ आते हैं? हम ऑब्जर्वेशन से हम मेन थ्योरी पे जाते हैं। डिडक्टिव में वी हैव अ थ्योरी एंड वी कम, वी हैव अ थ्योरी एंड वी गो टूवर्ड्स द पर्टिकुलर एग्जाम्पल। तो डिडक्टिव, डिडक्टिव इज बॉटम डाउन, टॉप टू डाउन। ठीक है, डिडक्टिव इज टॉप टू डाउन अप्रोच, वेयर एज इंडक्टिव, इंडक्टिव क्या होती है? बॉटम्स अप। मतलब आप क्या करते हो?
आप एक एक ऑब्जर्वेशन ले रहे हो एंड एक एक ऑब्जर्वेशन से आप क्या करते हो, आप थ्योरी फॉर्म करते हो. सो डिडक्टिव में आपको उल्टा, यू हैव बीन ऑलरेडी गिवन वन थ्योरी एक्सपेरिमेंट. सो ये कैसी अप्रोच होती है, टॉप डाउन अप्रोच. ठीक है, आपको बता दिया है कि सारे माउंटेन्स जो कि हिमालयन ओरिजिनी के टाइम आए थे उनमें ये रॉक्स होती हैं. और आप अब आप बोलोगे अच्छा मतलब एल्प्स में भी यही होगा, मतलब एपलेशियन में भी यही होगा. बट इंडक्टिव में आप ऐसा नहीं करते. इंडक्टिव में आप एक-एक जगह जाओगे, सैंपल्स कलेक्ट करोगे एंड देन यू विल एक्चुअली व्हाट गिव द फाइनल थ्योरी. ठीक है, एनी डाउट, एनी डाउट? सो विद दिस आई कंक्लूड द सेशन. द रिमेनिंग क्वेश्चंस आई विल टेक विद इन अनदर सेशन, बिकॉज इसमें मुझे ऐसा लगता है आप लोग को अभी थ्योरी की बहुत जरूरत है. एंड आई एज्यूम दैट नाउ ओनली व्हेन 20 days आर रिमेनिंग फॉर एग्जामिनेशन यू विल रिक्वायर मोर क्वेश्चंस टू प्रैक्टिस. बट अभी आपको थ्योरी भी पढ़ना है, सो आई विल ब्रिंग वन क्लास ऑन स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन. मैं एक क्लास स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन पे लगाऊंगी जिसमें आपको मैं समझाऊंगी क्या होता है, देन वी विल बी इन अ बेटर पोजिशन टू आंसर दीज क्वेश्चन. सो स्क्वायर ऑफ ऑपोजिशन, मूड्स एंड फिगर्स, ये दो क्लासेस आई विल ट्राई टू ब्रिंग फॉर यू. दो वी हैव डन दैट इन अ ग्रेड अप क्लासरूम थिंग, द स्टूडेंट्स हु हैव टेकन अ कोर्स, दैट्स व्हाई हम बोलते हैं कोर्स खरीदिएगा. यूट्यूब पे वी डू हैव अ लिमिटेशन, हम सब कुछ नहीं पढ़ा पाएंगे, टाइम कम है. दैट्स व्हाई कोर्स लीजिएगा, ग्रेड अप सुपर सब्सक्राइब करिएगा, उसमें आपको सारी चीजें मिलेंगी. फाइन, सो वी हैव ऑलरेडी डन ऑल दीज थ्योरी इन अ वेरी प्रॉपर एंड अ गुड स्ट्रक्चर्ड वे इन अ क्लासरूम. आपको पता होगा, अगर आपके कोई फ्रेंड्स हैं आप पूछ सकते हैं. बट एनी वे आई कम सून अगेन विद अनदर सेट ऑफ क्वेश्चन एंड थ्योरी टू एक्सप्लेन यू थिंग्स. फाइन, चलिए, थैंक यू सो मच गाइज, थैंक यू फॉर अटेंडिंग. डू लेट मी नो हाउ डिड यू लाइक द सेशन एंड डू टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. बाय बाय.